अगर आपको भी लग रहा है कि ये कुछ टोटका चल रहा है तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये है बहुत ही पावरफुल रेमेडी। जब भी मौसम चेंज हो और तबीयत ख़राब हो, खांसी सर्दी बुखार, तो ये ट्राई करें। सबसे पहले यहाँ पे अजवाइन, काली मिर्च, हल्दी और यहाँ पे नमक, आप चाहें तो यहाँ पे काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से कूट लेना है। फिर एक नींबू को 2 टुकड़ों में कट कर लेना है और इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे प्रिक करेंगे चाकू से। और इसके बाद हमने जो मसाला तैयार किया था इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और फिर से इसे प्रिक कर लेंगे ताकि जो है अंदर तक पूरा मसाला चले जाए। अब इसे लो फ्लेम पे इसे पका लेना है जब तक कि ये थोड़ा काला काला ना हो जाए। ठंडा होने पर आप इसे डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हैं, इसका जूस। और इसे 3 दिन तक लगातार एक नींबू का